दिवाली के आसपास मौसम बदलता है और इसी वजह से कई लोगों को साइनस और कॉमन कोल्ड हो जाती है। अगर आपका नाक बंद है, हेडेक है या आपको हेवीनेस फील हो रहा है, तो आप स्टीम इनहेलेशन ले सकते हैं। ठंडे पानी का, कोल्ड ड्रिंक और स्वीट्स को थोड़े अवॉइड करिए। होम्योपैथी में काली बीज और नाइट्रोम्यून इस तकलीफ के लिए काफ़ी अच्छे काम करते हैं। सीजनल केयर रखिए ताकि सेलिब्रेशंस में इंटरप्शन ना हो। अगर आपको क्रोनिक साइनसाइटिस या उसी संबंधित या सर्दी खांसी हरदम होते रहती है, तो हमें संपर्क कीजिए। मैं डॉक्टर संकेत पाटिल, आर डी पाटिल होम्योपैथिक क्लिनिक से।